राम राम दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी एक और नई वीडियो में। दोस्तों हम आज बात करेंगे ऐसी समस्या के बारे में जो लगभग हर एक बाइक में आती है, जैसे कि बाइक का इंजन ऑयल कम करता है, व्हाइट स्मोक दिखाता है और पिकअप की प्रॉब्लम दिखाता है। तो आज हम इसके बारे में डिस्कस करेंगे और बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में। तो दोस्तों हमारे पास ये स्प्लेंडर प्लस बाइक आई है, 2009 मॉडल है। तो इस इंजन में वही दिक्कत है जो मैंने आपसे अभी डिस्कस किया था। ये जो है ऑयल घटा रही है और व्हाइट स्मोक दिखा रही है और पिकअप बिल्कुल नहीं ले रही। तो हम इस बाइक को डिसमेंटल करके देखते हैं। तो देखिए दोस्तों, बहुत ही ज्यादा कम तेल जो इसने कम कर रखे हैं। तो देखिए दोस्तों, इसकी जो क्रैंक है वो बिल्कुल डैमेज हो गई है, इसमें प्ले होगी। इसका कारण जो इसका पिस्टन है वो खराब हो गया और यह तेल कम करने लगी। तो देखिए दोस्तों, हमने इस क्रैंक का काम किया है। इसमें चाल थी बहुत ज्यादा, जिसकी वजह से हमारा जो बोर था पिस्टन का वो कट गया था। जो हमने लेथ मशीन पे कराया है सही। तो
हमारा जो काम था फाइनली वो पूरा हो चुका है, और बाइक जो हमारी थी बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस थी, बहुत ही अच्छी स्टार्टिंग, और हमारा काम पूरा हो गया है। तो ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए हमारे साथ बने रहिए, और हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना न भूले, बेल आइकन को दबाना न भूले, जिससे हमारी अगली वीडियो आप तक पहुंच जाए। मिलते हैं अगली वीडियो में। तो जय हिंद दोस्तों।